वो भी दिखाते हैं आपको। ये देखें जी, ये हमारा छोटा वाला मिनी डैम्पर जो है उसको हम बैक लगा देते हैं, यहाँ पर छोड़ देते हैं। चलें जी, इसको हम लोड करते हैं अभी। ये लें, ये हमारा मिनी डैम्पर छोटा वाला लोड हो चुका है। चलिए इसको आगे करते हैं। यहाँ पर छोड़ देते हैं, ठीक है। इसके बाद में आ जाएं जी, दूसरी गाड़ी जो है वो भी लोड हो रही है, उनको भी दिखाते हैं आपको। ये देखें जी, ये हमारा मिनी ट्रैक्टर और ट्रॉली, ठीक है। ये मिनी ट्रैक्टर और ट्रॉली, इसको भी हमने लोड करना है अभी। ये देखें, ये लोड हो गया, ठीक है। इसको भी थोड़ा सा आगे करते हैं। चलिए, इस मिनी ट्रैक्टर ट्रॉली की बारी। ये देखें जी, ये दो गाड़ियाँ हमारी लोड हो चुकी हैं। इसके बाद में ये तीसरी गाड़ी लोड होने के लिए बिल्कुल रेडी है, इसको भी लोड करते हैं। चलें जी, ये भी लोड हो गई। चलें जी, इसको भी आगे करते हैं। यहाँ पर ये देखें, आगे फ्रंट पे जो है मिनी डैम्पर है छोटा वाला, ठीक है। उसकी बैक पे देख सकते हो आप मिनी ट्रैक्टर और ट्रॉलियाँ हैं, तीनों को एक साथ लेकर जा रहे हैं। क्या बात है यार, देखें कितनी खूबसूरत लग रही हैं गाड़ियाँ हमारी। बहुत आराम से धीमे धीमे गाड़ियों को आगे लेकर जाना है ताकि कहीं पर गाड़ियाँ पलट ना जाएं। ये देखें, कतार काफ़ी बड़ी है। यहाँ से देखें, ये मिनी डैम्पर, ठीक है। ये मिनी ट्रैक्टर और ट्रॉली, ये फिर मिनी ट्रैक्टर और ट्रॉली, ठीक है। चलें जी, ये आ चुकी हैं इस गड्ढे के पास, इनको बैक लगाते हैं। ये देखें जी, ये हमारा मिनी ट्रैक्टर और ट्रॉली जो कि बैक लग चुका है, पीछे की तरफ आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो आप, पीछे गड्ढा है। ओह शिट, ओह नो यार, बच गई। मैंने तो सोचा पलट गई, गड्ढे के अंदर गिर जाएगी। ये इसका जैक उठा रहे हैं हम, देखें। ये लें जी, इसका जो जैक है वो उठा दिया। यहाँ पर देखें, ये गिरा दिया, ठीक है। इसका जैक जो है नीचे करते हैं, थोड़ा सा गाड़ी को आगे ले लेते हैं। यहाँ पर इसका जैक नीचे कर देते हैं। चलें, इसको आगे करते हैं। चलें जी, अभी बारी है जनाब छोटे मिनी डैम्पर की, वो बैक आ रहा है। ये देखें, ओह नो, बच गया। चलें, इसका जैक उठाते हैं। ये देखें जी, ठीक है। यहाँ पर चलें जी, इसको भी आगे की तरफ थोड़ा सा करते हैं ताकि इस वाली गाड़ी की बारी है जो वो आ सके। आ जाएं जी, गो गो। चलें जी, इसको बैक लगा देते हैं। ये देखें, ठीक है। चलें, इसका जैक जो है वो उठा देते हैं। ये देखें, यहाँ पर गिराना है हमने इसको मट्टी का। चलें, वाह ब्यूटीफुल यार। ये देखें, ये खाली हो चुका है, ठीक है। ओ नो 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 नो, वापस नहीं जाना, ठीक है। ये देखें जी, हमारी जो गाड़ियाँ हैं वो वापस जा रही हैं। ये बिल्कुल खाली हो चुकी हैं, ठीक है। इनको वापस ले जाया जा रहा है, इनको वहाँ पर छोड़ेंगे और गाड़ियों को लेकर आएंगे, ठीक है। ये देखें, चलें जी, गो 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 गो। ये देखें, वहाँ पर हमारी गाड़ियाँ खड़ी हैं,
ठीक है, इन गाड़ियों को वहीं पर लेकर जाना है हमने। ये देखें, कितनी खूबसूरत लग रही हैं गाड़ियाँ। यहाँ पर आ चुकी हैं ये, इनको जो है हम साइड पे लगा देते हैं। ठीक है, दूसरी गाड़ियों की बारी है। चलें जी, ये मिनी ट्रैक्टर और ट्रॉली हमारी यहाँ पर बैग लग चुकी है। ठीक है, इसको यहाँ पर छोड़ दिया मिनी डैम्परों के साथ। ठीक है जी, आ जाएं जी। ये छोटा वाला मिनी डैम्पर हमारा आ रहा है, इसको यहाँ पर। ठीक है, चलें जी, ये एक और मिनी ट्रैक्टर और ट्रॉली हमारी बैग आ रही है, इसको भी यहाँ पर छोड़ देते हैं। और इसके बाद में जनाब बारी है, ये हमारी मिनी ट्रेन, इसकी बारी है। आ जाएं जी, इसको बाहर निकालते हैं यहाँ पर। ठीक है, इसकी जो ये ऊपर वाली बॉडी है यहाँ पर पड़ी है, इसको पकड़ते हैं, इसको लगाते हैं इसके अंदर, ताकि आसानी के साथ हम इसको आगे लेकर जाएं। ठीक है जी, ये देखें, ये लग गई। चलें इसको लोड करते हैं। चलें जी, इसको हम थोड़ा सा बैक लगाते हैं मिनी ट्रेन को। ये देखें जी, इसको हम बैक लगा रहे हैं यहाँ पर, आसानी हो जाएगी। ठीक है, चलें इसको लोड करते हैं और उसके बाद में देखते हैं। जेसीबी के साथ इसको लोड करते हैं। यहाँ पर देखें, ये जेसीबी खड़ी है, क्रेन हमारी, इसके साथ इसको लोड करना है हमने। ठीक है, चलें जी, ये देखें, इससे लोड करेंगे अभी इसको। ये लें जी, ये हमारी मिनी ट्रेन जो है वो लोड हो चुकी है। चलें इसको आगे लेकर चलते हैं। ये देखें, इसको हम बैक लगा रहे हैं अभी। ये बैक लग चुकी है मिनी ट्रेन। चलें इसका जैक उठाते हैं। ये लें जी, इसका जैक उठा दिया, ये बिल्कुल खाली है। ठीक है, ये देखें यहाँ पर। चलें इसको वापस लेकर चलते हैं। ये देखें जी, ये वापस आ चुकी है, इसको साइड पे लगाते हैं हम। ये देखें जी, अभी जो है बड़ी गाड़ी है, ये देखें, ये बड़ी गाड़ी जा रही है। वाह, ब्यूटीफुल। अभी जनाब बारी है इस मिनी ट्रेन की। वाह, क्या बात है यार, मिनी ट्रेन जो है हमारी गड्ढे के अंदर जा गिरी है। अभी बारी है जनाब इस वाले टैंकर की। ये क्या करता है? ओह, ये भी जा गिरा। कोई बात नहीं भाई, अभी देखते हैं और किन किन गाड़ियों की बारी आने वाली है। ठीक है, ये देखें, चलें जी, अभी बारी है स्कूल वैन की। ये भी जा गिरी। अभी बारी है जनाब इस वाली गाड़ी की। ये क्या करती है? वाओ, ये भी चली गई। अभी बारी इस वाली की, ये भी गई। और अभी बारी है छोटी वाली गाड़ी की, इसकी। ठीक है, यहाँ पर आ चुकी है ये। चलें जी, इस मिनी डैम्पर की बारी है।
गिर गया। अभी जनाब इसकी बारी है, ये क्या करता है, ये भी चला गया। अभी बारी है इस मिनी डैम्पर की बड़े वाले की। ठीक है, आ जाएं जी। ओह वाह, वो चला गया। अभी बारी है इस मिनी ट्रैक्टर और ट्रॉली की, ये भी चला गया। अभी बारी है जनाब इस वाले की, ये क्या करता है, चलें देखते हैं। वाह, ये देखें जी, सभी खिलौने हमारे इसके भीतर जो हैं वो जा चुके हैं, गिर चुके हैं यहाँ पर। अभी सोच रहे हैं हम इनको निकालें कैसे। चलें जी, इनको निकालते हैं। ये देखें, ये जैसी भी खड़ी है, इसकी मदद से इनको निकालेंगे। अभी वो भी आपको दिखाएंगे कैसे निकालते हैं। चलें इनको निकालने की कोशिश करते हैं। ठीक है, ये देखें जी, ये टोचन जो है डल चुका है इस वाली गाड़ी में। देखते हैं ये किस तरह से बाहर आएगी या नहीं आएगी। ये देखें जी, क्या बात है जी, ये हमारी गाड़ी जो है बाहर आ गई। एक इसको यहाँ पर छोड़ दिया गया है। ठीक है, ये देखें, ये वाली गाड़ी हमारी गड्ढे से बाहर आ गई है। ठीक है, चलें जी, दूसरी जो गाड़ियाँ हैं उनको भी निकालते हैं, देखते हैं ये भी ऐसे ही आएंगी या नहीं। ये देखें जी, मिनी ट्रैक्टर और ट्रॉली जो है वो बाहर आ रही है। टोचन डल चुका है, ट्रॉली गिर गई है, मिनी ट्रैक्टर जो है वो बाहर आ रहा है। ये देखें, ठीक है, यहाँ पर छोड़ देते हैं इसको। ये देखें जी, दो गाड़ियाँ हमारी जो हैं वो बाहर आ चुकी हैं गड्ढे के अंदर से। चलें जी, और देखते हैं मज़ीद कौन सी गाड़ी हमारी बाहर आना चाहती है। ये तो आ गई भाई, और मिनी ट्रैक्टर ट्रॉली भी आ गई। अभी देखते हैं, ये कह रही है भाई मैंने नहीं आना बाहर, लेकिन लेके तो आनी है भाई। ये देखें जी, ये बड़ी वाली गाड़ी जो है उठा ली हमने, वज़न बहुत ज़्यादा है, इसको भी यहाँ पर छोड़ देते हैं। ये देखें, चलें जी, टोचन को निकालें इस तरह से। ये बड़ी गाड़ी भी बाहर आ चुकी है। ठीक है, और इसके अलावा भी और भी गाड़ियाँ मौजूद हैं, उनको भी जो है हम बाहर निकालेंगे इसी तरह से। ठीक है, ये देखें जी, टोचन डल रहा है अभी दूसरी गाड़ी के अंदर। देखते हैं कौन सी गाड़ी बाहर आना चाहती है। वाह, ये देखें जी, एक और बड़ी गाड़ी उठा ली हमने। ठीक है, इसको भी आराम के साथ बाहर लेकर आ रहे हैं। यहाँ पर ये छोड़ दिया इसको। ठीक है, चलें जी, अभी दूसरी जो गाड़ियाँ हैं उनको भी निकालते हैं किसी ना किसी तरीके से। सभी गाड़ियों को निकालना है भाई, एक भी गाड़ी हमने नहीं रहने देनी अंदर। ठीक है, ताकि ये कोई और ना लेकर जाए, इसलिए सभी गाड़ियों को निकालते हैं बाहर। ये देखें जी, एक और गाड़ी जो हमारी वो बाहर आ रही है। देखते हैं अभी, अगर टोचन डल गया तो बाहर आ जाएगी, वरना नहीं। ये देखें जी, ओ शिट, वो फिर से गिर गई यार। टोचन तो डल गया था लेकिन वो गिर चुकी है। दोबारा से इसको सीधा करते हैं। ये देखें जी, उठा लिया हमने इसको, ये बाहर लेकर आ रहे हैं। ये लें जी, कितनी हो गई, 4 गाड़ियाँ 5 गाड़ियाँ हो गई हैं भाई। आ जाएं जी। अभी ये क्या है भाई, मिनी डैम्पर। चलें इसके अंदर भी डालते हैं टोचन, ताकि इसको भी बाहर निकालें। ये देखें जी, मिनी डैम्पर जो है वो उठ चुका है, ये बाहर आ रहा है, ये देखें। ठीक है, इसको भी यहाँ पर छोड़ दिया गया है। टोचन को निकाल लिया और दूसरी गाड़ियों को जो है वो डाल रहे हैं हम टोचन।
ये देखें जी, ठीक है, ये डल गया बड़ी वाली गाड़ी। ये हमारी फेवरेट गाड़ी है जिसको हमने उल्टा लटकाया हुआ है। चलें जी, इसको भी यहाँ पर जोड़ देते हैं, ठीक है। इसके बाद में आ जाएं जी और गाड़ियों की तरफ, देखते हैं और कौन सी गाड़ी आना चाहती है बाहर। चलें जी, इसके अंदर डालते हैं। ये क्या करती है, चलें जी, ये भी आराम से आ गई है ऊपर। इसको भी यहाँ पर छोड़ दिया गया है। चलें जी, अभी और गाड़ियाँ वो भी हैं, उनको भी निकालते हैं बाहर। देखें जी, इसके अंदर डाल रहे हैं, अगर डल गया तो टोचन हमारा। चलें जी, डल गया मिनी ट्रेन, ठीक है। ये मिनी ट्रेन आ रही है बाहर। ये भी बाहर आ गई। अभी क्या क्या गाड़ियाँ हैं यार, अभी तो काफ़ी हैं यार। ये किस तरह से बाहर निकलेंगी ये तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन चलें ट्राई करते हैं। वाह, फिर से गिर गया भाई मिनी डैम्पर, छोटा वाला, ठीक है। ये तो मुश्किलात पैदा कर रही है। ये मिनी डैम्पर जो है वो नहीं आ रहा। ये देखें जी, अब के तो आ ही गया बाहर। यहाँ पर छोड़ दिया इसको, ठीक है। ये देखें काफ़ी गाड़ियाँ यार बाहर आ चुकी हैं। अभी भी कुछ हैं मौजूद, इनको भी निकालेंगे, छोड़ेंगे नहीं भाई हम। ये एक और आ गई बाहर मिनी डैम्पर। ये देखें जी, एक और बड़ा वाला मिनी डैम्पर हमारा जो है वो आ रहा है। यहाँ पर अभी क्या क्या है भाई, काफ़ी गाड़ियाँ अभी तो मौजूद नीचे। निकालनी तो सभी गाड़ियाँ हैं भाई, लेकिन जो निकल रही है उसको तो निकालें, जो नहीं निकलेगी भाई उसका फिर देखेंगे क्या करना है। ये देखें होंडा बाइक भी आ गई। ओह शिट, गिर गई भाई होंडा बाइक हमारी। ये देखें जी, होंडा बाइक हमारी आ चुकी है बाहर। ये लें जी, होंडा बाइक भी आ गई। इसके बाद में जनाब और गाड़ियाँ भी हैं, उनको भी उठाते हैं। ये देखें मिनी ट्रैक्टर और ट्रॉली।
ये देखें जी, ये कार है, बहुत ही प्यारी कार है। इसको यहाँ पर रखते हैं ताकि आपको जो है वो मुकम्मल नज़र आ जाए। ठीक है, ये देखें, ये मैं थोड़ा सा दूर से दिखा देता हूँ। ये बहुत प्यारी गाड़ी है और करीब से दिखाता हूँ। इसके रिम देखें, ठीक है, ये कमाल के रिम है इसके। और इसकी जो खूबियाँ हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। थोड़ा सा सीधा इसको रखते हैं, यहाँ से देखें, ये आपको बटन नज़र आ रहा है, ये भी घुमाऊँगा मैं। ये देखें, ये पीछे वाली लाइट खुद ब खुद जगने लग गई, देखो। ठीक है, और इसमें जो म्यूज़िक है वो स्टार्ट हो चुका है। और इसकी फ्रंट वाली लाइट भी ये देखें। ठीक है, ये देखें, ये फ्रंट है और ये इसका बैक है, ये देखें। ठीक है, और इसके सिलेंसर जो हैं वो मैं पीछे आपको दिखा सकता हूँ। ये 3 इसको सिलेंसर लगे हुए हैं। ठीक है, जिसके ज़रिए जो धुआं होता है गाड़ी का वो खारिज होता है। ठीक है, अभी ये दूसरा वाला दबाते हैं, देखना, ये देखो, ये बस ऐसे ही करेगा। ये देखें, ये इसकी खूबी है जी, बहुत प्यारी चीज़ बनी है। यहाँ से भी बटन है, ये देखें, वाह, स्टार्ट हो गई है, ये देखें, नज़र आ रहा है। ये देखें, इसकी आवाज़ सुने, बस साउंड इसका सुने। ये देखें, कुछ कह रही है। ठीक है, ये इसको हम साइड पे रख देते हैं। ठीक है, यहाँ पर इसको यहाँ पर रख दिया। चलें जी, और गाड़ियाँ निकालते हैं। और कौन सी गाड़ी है, ये देखें जी, ये स्कूल वैन है। ठीक है, स्कूल वैन बहुत ही प्यारी गाड़ी है ये भी। ठीक है, एक अच्छी और मज़बूत गाड़ी है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखें। और इसकी खूबी भी दिखा देता हूँ, इस तरफ करते हैं इसको। ये देखें जी, ये आपको पंजा नज़र आ रहा होगा, जिसे हाथ बोलते हैं। ठीक है, हैंड बोलते हैं इसको, हैंड बोलते हैं। ठीक है, इसको हम देखना अभी नीचे करेंगे, खुद ब खुद इसका गेट जो बैक वाला वो खुल जाएगा। ये देखें, ठीक है जी, अंदर से भी दिखाता चलो। ये देखें, बिल्कुल साफ़। चलें जी, इसको, इसका भी फ्रंट आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर रख के। ये इसका फ्रंट है जी। ठीक है, ये देखें, ये इसका फ्रंट है। और ये 3 गाड़ियाँ मैं आपको दिखा चुका हूँ और अभी और भी बकाया हैं। चलें जी, वो भी दिखाता हूँ आपको। आ जाएं जी, कौन सी गाड़ी है, ये देखें जी, ये एक बहुत ही कमाल की गाड़ी है और बहुत मज़बूत गाड़ी बनी है यार। जितनी तारीफ़ की जाए उतनी ही कम है। ये नज़र आ रहा होगा, इस तरह से आप किसी भी चीज़ को इसके साथ उठा सकते हो, इस तरह से। ठीक है, ये मज़बूत है। और इसके रिम दिखाता हूँ आपको, ये देखें, बहुत प्यारे रिम है। और यहाँ पर आप कोई भी चीज़ रख सकते हो और ये आगे लेकर जाएगी। यहाँ से बटन को हम दबाएंगे, ठीक है, ये लेकर जाएगी उस चीज़ को। चलें जी, इसको इस गाड़ी के पास रखते हैं हम, अपनी कार के पास। ठीक है, इनको यहाँ पर रख दिया गया है। ठीक है जी, आ जाएं जी, और कौन सी गाड़ी है, वाह क्या बात है, ये तो आप जानते ही हो इसे तो। ठीक है जी, ये हमारे पास बड़ी जेसीबी, आप इसे क्रेन भी बुला सकते हो। ठीक है, ये वाली हमारी बड़ी जेसीबी है, आप इसे क्रेन भी बुला सकते हो। ठीक है, ये देखना, अभी मैं इसकी, ये देखें। ठीक है, ये स्टीयरिंग है इसका, इसके साथ ही इसने देखें आगे से हरकत करनी है, ये देखें। ठीक है, अभी और भी दिखाता हूँ आपको, ये देखें इस तरह से। ठीक है, ये करीब से दिखा दूँ, ये देखें, मट्टी को भर रहा है, अभी ये ऊपर लेकर जाएगी। ठीक है, ये यार बहुत अच्छी चीज़ है, ये देखें। ठीक है, इस तरह से अभी यहाँ से हम इसको छोड़ देते हैं। ठीक है, छोड़ दिया इसको, ये हमारी क्रेन। ठीक है, इसको यहाँ पर रखते हैं, बड़ी वाली क्रेन है ये, इसको यहीं पे छोड़ दिया हमने। आ जाएं जी, बारी है और गाड़ियों की। ये देखें जी, ये गाड़ी छोटी सी नन्ही सी प्यारी सी, ये बहुत प्यारी गाड़ी है, ये मेटल की बनी है मुकम्मल,
जिस तरह से ये मेटल की बनी है बड़ी वाली, इस तरह से ये भी मेटल की है, ठीक है। और इसकी खासियत ये है, ये पीछे देखें, ये छोटा सा रिम आपको नज़र आ रहा होगा, ये इसकी चाबी है, ठीक है। ये देखें, करीब से मैं दिखा देता हूँ, इसका फ्रंट है, ठीक है। चलें इसको साइड पे लगा देते हैं, इसके अंदर रखते हैं। ये लें जी, ठीक है। इसके बाद में आ जाएं जी, ये देखें जी, एक और गाड़ी हमारे पास आ चुकी है। ये भी मेटल की बनी है और बहुत ही प्यारी गाड़ी है, छोटी सी है लेकिन मज़बूत है, पायदार गाड़ी है। इसकी खूबी ये है, इसके ऊपर आप कोई भी चीज़ रख कर इसे आगे की तरफ धकेल सकते हो, ठीक है। यहाँ पर ये नज़र आ रहा होगा आपको, करीब से दिखाता है। ये देखें, यहाँ पर कोई भी चीज़ को टोचन डालें और ज़ोर लगाएं, बस। ये फ्रंट है इसका जी जनाब, ठीक है। चलें इसको साइड पे रखते हैं यहाँ पर, और अभी देखते हैं कौन सी गाड़ी और है हमारे पास। वाह क्या बात है, ये देखें जी, मिनी डैम्पर, ठीक है। ये मिनी डैम्पर हमारे पास मौजूद है और इसकी खासियत ये है जनाब, ये भी जैक वाला है। ये देखें क्या बात है, ये भी जैक वाला है, ठीक है। 2 मिनी डैम्पर हो गए हमारे पास, एक छोटा वाला एक बड़ा वाला, ठीक है। इसके बाद में आ जाएं जी, ये देखें जी, बहुत ही प्यारी गाड़ी है ये और ख़ूबसूरत गाड़ी है, अच्छे वाले प्लास्टिक की ये बनी है, ये मेटल की नहीं है, ये प्लास्टिक की है बच्चों। और गाड़ी बहुत ही पायदार है बच्चों। चलें जी, इसको यहाँ से पकड़ेंगे हम, ठीक है, यहाँ पर रख देते हैं, ठीक है। इसको वहाँ पर रख दिया हमने। इसके बाद में आ जाएं जी, और कौन सी गाड़ियाँ, भाई गाड़ियाँ तो हमारे पास काफ़ी हैं अभी। ये देखें, ठीक है, ये हमारे पास छोटी क्रेन थी, जेसीबी, आगे वाला हिस्सा था वो टूट चुका है। अभी ये गाड़ियों को धक्का लगाती है और बहुत अच्छी चीज़ है कि ये काम आती है। चलें जी, इसको थोड़ा सा आगे करते हैं, यहाँ पर छोड़ देते हैं, ठीक है। इसके बाद में आ जाएं जी इस गाड़ी की तरफ, ठीक है। ये मैंने आपको पहले भी बताया था, ये जो गाड़ी है ये मेरी फेवरेट है और मुझे बहुत अच्छी लगती है ये गाड़ी, ठीक है, क्योंकि चीज़ अच्छी है, बनावट इसकी बहुत प्यारी है। देखें, इसकी खासियत ये है, इसको कहीं पर भी आप एडजस्ट करेंगे ये हो जाएगा। ये देखें, ये देखें, इस तरह से इससे मट्टी को आगे की तरफ लेकर चलते हैं। तो चलें इसको यहाँ पर रखते हैं हम, ठीक है, बड़ी क्रेन के साथ, यानी कि जेसीबी के साथ। इसके बाद में आ जाएं जी, ये देखें जी, करीब से दिखा रहा हूँ ताकि आपको किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो, ठीक है। ये भी बहुत प्यारी गाड़ी है हमारी, छोटी सी है, ये भी अच्छे वाले प्लास्टिक की बनी है। चलें इसको यहाँ पर छोड़ देते हैं और इसके बाद में आ जाएं जी, और क्या है भाई, ये देखें जी, ये हमारे पास आ गई है जनाब मिनी ट्रेन, ठीक है। ये मिनी ट्रेन है और ये इसका ऊपर वाला हिस्सा है, ये देखें जी, ठीक है, मुकम्मल हो गई। यार इसके जो रिम है ना, टायर इसके जो होते हैं बहुत प्यारे हैं, ये देखें, फूल वाले, ठीक है, बहुत प्यारे इसके टायर हैं, रिम। तो इसको भी हम थोड़ा सा पीछे लेकर आते हैं। आ जाएं जी, आ जाएं, गो गो, यहाँ पर छोड़ देते हैं इसको, ठीक है जी। अभी इसके बाद में हमने जनाब क्या चीज़ दिखानी है आपको, अभी तो काफ़ी कुछ है, आप बस देखते जाएं आज। ये देखें जी, ये एक छोटी सी गाड़ी आई है हमारे पास और कमाल की गाड़ी है। ये देखें, ये कभी अंग्रेज़ जो है ना, अंग्रेज़ उनके दौर में ये चलती थी गाड़ी, अभी भी होगी किसी बादशाह के पास। ये बहुत प्यारी गाड़ी है, इस तरह की वो गाड़ियाँ चलाते थे। चलें जी, इसका फ्रंट देखें, ठीक है, इसको भी यहाँ पर छोड़ देते हैं। इसके बाद में आ जाएं जी, ये देखें जी, ये हमारा मिनी डैम्पर, ये हमारा मिनी डैम्पर है, छोटा वाला जो नखरेल है। ये बहुत प्यारा मिनी डैम्पर है हमारा, ठीक है। और ये भी जैक वाला जनाब, इसका भी जैक है, ये देखें, ठीक है, जैक उठ गया। और इसके रिम देखें कितने खूबसूरत हैं, टायर इसके। चलें इसको जैक को नीचे करते हैं, आ जाएं जी, इसको यहाँ पर लगा दिया गया है, ठीक है।